इस समय आप जो दृश्य देख रहे हैं, यह कोई कूड़ों का ढेर या कोई डंपिंग पॉइंट का नहीं है। यह दृश्य देख रहे हैं आप नरवाना के पास एरिया मॉडल टाउन का, जब मॉडल टाउन के अंदर टेलीफोन एक्सचेंज के पास कूड़े के ढेर लगे हुए हैं और इसके अंदर आवारा पशु मुंह मारते फिरते हैं और बीमारी फैलने का भय बना हुआ है। आप जो ये दृश्य देख रहे हैं नरवाना के मॉडल टाउन का, नगर परिषद के द्वारा कूड़ा नहीं उठाया जाता और यहाँ पर डाल दिया जाता है, जिस कारण यह समस्या पैदा हुई है। और नरवाना वेलफेयर मंच ने इस मुद्दे को काफी गंभीरता से उठाया और यहाँ पर इकट्ठे हुए नरवाना वेलफेयर मंच के सदस्य हैं, यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। हम उनसे बात करेंगे। सरदार हरचरण सिंह जी, सरदार ये हैं जो पहले भी कई मुद्दे उठा चुके हैं और आज भी बेबाकी के नाम से जाने जाते हैं। आज भी खुलकर बोलेंगे। सरदार जी, क्या मामला है और क्या बोलना चाहते हैं? सबसे पहले गुलशन जी, आपके चैनल का धन्यवाद। मैं आज जो नरवाना की सफाई का जो बहुत बुरा हाल है और शहर के अंदर खड्डा का बहुत बुरा हाल है, सड़क टूटी पई है, उन मुद्दों के ऊपर बोल रहा हूँ। उन मुद्दों को बोलने से पहले मैं आपको एक बधाई भी देना चाहता हूँ। जब मैं इकल्ला 20 अगस्त 2024 को घर से खड्डे बंद करने के लिए चलिया, अगले दिन ही आपका चैनल हमारे बीच में आया। आपके चैनल की मैं बधाई देता हूँ। ये सभी खड़े हैं, उस टाइम आप हमारे को यहाँ रोड पर मिले। आपके चैनल के द्वारा 3 दिन के अंदर खुशखबरी आपको दूं, आपको भी खुशखबरी देता हूँ। 3 दिन के अंदर इसको नरवाना वेलफेयर मंच के नाम से क्रिएट हो गया, हजारों बंदे इसके साथ जुड़ गए, इसलिए आप बधाई के पात्र हैं। आज ये नरवाना की एक आवाज बन चुकी है। इस आवाज को हम प्रशासन तक देने की कोशिश करते हैं। हम आज इस गंदगी को जो जगह जगह मिस्र कमेटी ने अपने कूड़ा गिरने के पॉइंट बना लिए, इन्होंने ऐसे पॉइंट बना लिए शहर के अंदर, हुड्डा मार्केट के अंदर, लोहा मार्केट के अंदर, मॉल टाउन के अंदर पब्लिक ही नहीं गिरती, इनकी गाड़ियां आकर गिरती है। मेरी अफसोस की बात है। ये तो कूड़े के पॉइंट तो हम इनको लेटर भी लिख चुके हैं, इनको बोल भी चुके हैं और भी जनता बोल चुकी है, पर ये बशर्म शब्द यूज करूंगा मैं, वेरी सॉरी। ये उसके कारण ऐसे लोग हैं, इनके ऊपर कोई असर नहीं होता। और इस टाइम बाई चांस 12 बजे के बाद 3-4 मिनट हो चुके हैं। अब टाइम भी बड़ा स्टैंडर्ड का चल रहा है, आपको पता ही है। ऐसे टाइम पर सच्चाई ही मुंह से आती है, सच्चाई मुंह से बोल के मैं आपके जनता के सामने पेश हो रहा हूं। ऐसे से अब रही बात निर्माण के अंदर बहुत बुरा हाल आवारा पशुओं का, आवारा पशु को वेलकम भी हम करती है, पब्लिक करती है, इनका स्वागत करती है। जगह जगह पर पेड़े देना, जगह जगह पर बाजार के अंदर घास डालना। बाजार के बेचारे हमारे जो व्यापारी वो कहते हैं हमारे दुकान बाजार के अंदर घास शाम को ना गिरो, उस घास के कारण ये पशु आते हैं और उन घास घेरने वाले को रोकते नहीं प्रशासन। हम रोकने की कोशिश करते हैं, वो दादागिरी करते हैं हमारे को। ये एक्सीडेंट होते हैं जगह जगह, एक्सीडेंट बहुत सारे नरवाना शहर के अंदर नहीं, बहुत जगह हो चुके हैं, जिनके ऊपर प्रशासन को ध्यान देना चाहिए। और रही बात है निर्माण के अंदर, पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट बहुत बुरी तरह फेल हो चुके हैं। 4 महीने हमने बहुत सफाई करी, हमने ये सड़कों के ऊपर जगह जगह पर हमने खड्डे बंद करके इसको सफाई कराया और जगह जगह सफाई करी। सफाई करने के बाद भी इन्होंने लगभग 4-5 महीने पहले पाड़ के पाइप गिरे, तो पाइप गिरना डेवलपमेंट अच्छी बात है, पर उनको बंद करना इनकी ड्यूटी है। 4 महीने से बंद नहीं करे। आपके लिए खुशखबरी कि 3 दिन तक ये बंद करने लगे हैं। जब इनको अच्छे तरीके से इनके पास मेल गई, पर हम पढ़े लिखे लोग या रिटायर लोग ये हमारी संस्था से जुड़े हुए हैं, हम प्रॉपर वे से बात करने की कोशिश करते हैं। ये ढक्कन तो एक छोटी एग्जाम्पल है, ये तो पूरे टूटे पड़े शहर के अंदर। साइकिल, स्कूटरियां, बेटियां, दियां छोटी छोटियां जब उन खड्डा के अंदर गिर जाती हैं, चोट लगती है, मरते हैं। इन लोगों को, इन चुने हुए नमंदियों को शर्म नहीं आती यार। इनको किस चीज के लिए पढ़ते हैं, इनकी आंख नहीं खुलती यार। कहते हैं कि करोड़ों रुपये लाके ये इलेक्शन लड़ते हैं। हम सेवा करेंगे, हम जनता की सेवा करेंगे। सेवा तो भाई आके देखो, हाँ जी, सेवा तो आके देखो इनकी। छाबड़ा जी, सेवा इनकी आके देखो। हमारे साथ अब सुनील छाबड़ा जी, सीताजी सुनील छाबड़ा जी भी जुड़ चुका है। सुनील छाबड़ा जी, जो नरवाना में गंदगी के ढेर लगे हैं और समस्या को लेकर आपका क्या कहना है? देखिए, ये तो सबको दिख रहा है, सिर्फ बोलने वाला एक इंसान है। सबसे बड़ी दिक्कत यही है, शहर में इतने बुद्धिजीवी लोग हैं, इतने अपने आप को तथाकथित समाज सेवी कहते हैं अपने आप को, लेकिन जब समाज सेवा का काम करने का
ग्राउंड लेवल पर आता है तब कोई नहीं नजर आता, केवल एक सरदार हरिचरण सिंह नहीं आते हैं, आते हैं, कोई बात नहीं, आते हैं। जनता बिना हम कुछ चलो, नहीं कर ये सकते, हम जनता बिना कुछ नहीं कर सकते। संस्था से जुड़े हुए जनता लोग से- आते हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं मेरा है। कहने का मतलब यही हाँ। है कि इस संस्था से जुड़े हुए लोग आते हैं और कोई विदाउट नहीं आता। जनता वी कांट एनी अचीव। और अब अस्पताल के, सरकारी अस्पताल की पिछली वाली सड़क पे जाके देखिए, यहाँ तो फिर भी थोड़ी सी जगह बची हुई है, वहाँ बिल्कुल भी जगह नहीं है निकलने की, इतना कूड़ा इकट्ठा हुआ है। बस हमें तो यही निवेदन है प्रशासन से और आम आदमी से भी कि अगर वो कूड़ा ना फेंकेगा तो ना प्रशासन को हमें इतना परेशान यहाँ तो करना प्रशासन पड़ेगा। फेंक रहा है, जिनका काम मतलब बिल्कुल आप ये दृश्य देख रहे हैं जो नरवाना के मालटाउन टेलीविजन एक्सचेंज के पास का दृश्य देख रहे हैं, जो कूड़े के ढेर के अंदर तब्दील हो चुका है और इसको डंपिंग स्टेशन कहा जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। और भी वेलफेयर मंच के सदस्य हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे कि आपका क्या कहना है जो नरवाना में कूड़े के ढेर लगे हुए हैं। कमेटी वाले को कई बार बोल चुके हैं हम, भाई ये यहाँ ना गिरे हैं, बल्कि रेडी वाला कल आया हुआ था, हमने बोला भाई आपकी कोठी कहाँ है? ये पास में है जी, मालटाउन में? मालटाउन में ही जी, मैं मालटाउन का निवासी हूँ, जन्म भी मेरा यहीं हुआ, लेकिन रेडी वाले के बोला जी यहाँ मत गिरने, बोले जी यहीं गिरूंगा, यहीं बोला हुआ मैं।